बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मंगल 19 जुलाई को रोज़ मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और आने वाले मानसून बारिशों के नए और लंबे ताकतवर सिलसिलों के हवाले से ताज़ा तरीन रिपोर्ट के साथ हाजिर हूँ। मौसम की हर अपडेट से बाखबर रहने के लिए बर मेहरबानी हमारे यूट्यूब चैनल पाक विद रिपोर्ट को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक लाजमी। ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आज मुल्क के ज़्यादातर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब और शदीद हफ्स का राज रहेगा। महकमा मौसमियात की ताज़ा रिपोर्ट के मुताबिक आज मंगल 19 जुलाई के रोज़ कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सांगड़, शहजादपुर, दादू, बदीन, ठट्टा, सिजावर, नवाबशाह, मोरो, नशर, फैज़, कंडियार, दादू, सखर, लाड़काना, कमर, शहदाद कोट, पनवल, खेलपुर, शिकारपुर, कंदकोट समेत सिंध और लसबेला, बारखान, तुर्बत, आवारान, पंजगोर, दीवानी समेत बलूचिस्तान और लाहौर, मरी, इस्लामाबाद, कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान और मशरकी पंजाब, खित्तों पटवार और एबटाबाद समेत बालाई खैबर पख्तूनख्वा में सिर्फ कहीं कहीं गरज चमक के साथ मजीद बारिश का इम्कान है। ताहम आने वाले सिर्फ 24 घंटे बाद इंशाअल्लाह बुध और जुमेरात से पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित-बल्तिस्तान समेत मुल्क के ज़्यादातर बालाई और वस्ती इलाकों से मानसून बारिशों के नए ताकतवर सिलसिले का आगाज़ होगा, जो देखते ही देखते मुल्क के ज़्यादातर बालाई और वस्ती इलाकों तक फैल जाएगा और आने वाले कई रोज़ तक मुल्क के तमाम बालाई और वस्ती इलाकों में शदीद और तूफ़ानी बारिशों का बाइस बनता रहेगा। जबकि 23 जुलाई से तूफ़ानी बारिशों के सिलसिले कराची समेत सिंध और बलूचिस्तान में फैल जाएंगे और अगस्त के पहले 7 दिनों के दौरान जारी रहेंगे। इस दौरान मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की मिकदार 100 से 200, 200 से 300 मिलीमीटर तक शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल का खतरा, इसलिए शहरी तैयारी मुकम्मल कर लें।